क्लास में ना बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पूरा टाइम सिर्फ दूसरों को परेशान करने में, टीचर को डिस्ट्रैक्ट करने में, उनका यही एम होता है कि मैम ये कैसे है, ये क्या है, आज एक्सरसाइज नहीं मिली, डीपीपी नहीं मिली, होमवर्क तो हमने किया ही नहीं, क्या होगा। और ऐसे शो करते हैं कि जैसे बस फर्स्ट रैंक उन्हीं की है, लेकिन रिजल्ट आता है तब शायद वो कहीं ढूंढने से भी दिखाई नहीं देते। दूसरी तरफ वो अच्छे स्टूडेंट होते हैं जो पूरी मेहनत के साथ, पूरे फोकस के साथ अपने टीचर के साथ में कनेक्टेड होते हैं, ऑफ कोर्स उनकी बात भी मानते हैं, उसी के अकॉर्डिंग अपनी स्टडी भी प्लान करते हैं। तो ये वो वाली बात हो गई कि आप मेहनत इतनी करो कि आपकी जो सफलता है ना वो शोर मचा दे।